Hello everyone, this is Ashish Jain. In this video, I will tell you all the basics of income tax. See, income tax basically should be known to everyone, means to every person, whether you are studying or not, whether you are earning or going to earning soon. Every time, in every phase of life, this income tax run after you. So, if you don't know income tax, then you will hire the professionals. So it's better to know about all the basics of income tax. Now, this income tax basically not related to any budget. This income tax will remain same forever. Okay, so let's start with this. First of all, we need to know about the tax. That is, what is tax? What is tax here? Tax is a mandatory financial charge levied by government on a product, income or activity. Means it is a compulsory charge. Okay, it is a compulsory charge which is imposed by, charged by or levied by government on product, income or activity. Now, tax is one of the most common financial terms. These are one of the primary source of income for the government, through which it fulfills various projects and initiatives. Or you can say, tax help to reduce economic inequality in society through redistribution of wealth, and it also helps the government to build roads, schools, healthcare institutes and finance law enforcement, as well as the judicial system. Now, if we talk about the act or any kind of bill, so how a bill will be passed, or you can say how an act will be passed by the government. See, everyone knows all the act is to be made by, or you can say implemented by, the government. But what is the procedure? See, the procedure is, first of all, government make a blueprint which is called a bill. Okay, then that bill is to be presented in parliament, and the parliament includes two houses. You can say upper house and lower house. In upper house you can say Rajya Sabha, and in lower house you can say Lok Sabha. Then if the bill is passed by both the houses, then final it will be forwarded to president. That means until and unless president gets sign on that bill, then that bill will not be called as act. Okay, that means only after they get signed by the president, that bill will be called as act. Okay, so now the question is whether the government can levy tax on any product. No, until and unless it is written in the constitution, which means that the power to levy tax on the government is upon the constitution. That means it is clearly mentioned in the article 265 that government can levy tax to discharge its function. Okay, now let's talk about the classification of tax. Basically, there are two types of tax: direct tax and indirect tax. Direct tax means those tax paid directly by the citizen to the government and can't be remitted to others. That means this burden can't be shifted to others. Okay, for example, income tax. That means income tax is direct tax, because if a person is earning income,
he is directly paying to government. Okay, so that way it is called direct tax. Okay, now come to the indirect tax. These taxes are collected by the producer or retailer from the supply of chain, and it is to be paid to the government. These taxes are generally levied on goods and services. चलिए इसको हम थोड़ा सिंपल वे में समझते हैं कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स होता क्या। देखिए डायरेक्ट टैक्स का होता है बेसिकली, सपोज देयर इज एक्स पर्सन, ठीक है, गवर्नमेंट ने टैक्स इम्पोज किया इसी पे, ठीक है, कलेक्ट किससे किया, गवर्नमेंट ने कलेक्ट भी इसी से किया, ठीक है, दैट्स वाई इट इज कॉल्ड डायरेक्ट टैक्स। बट इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है, गवर्नमेंट इम्पोज एक्स पे करती है बट कलेक्ट किससे करती है, वाई पे, वाई से, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक्स पे लगाया और एक्स से ही टैक्स वसूल लिया, बट इसमें क्या होता है, लगाया एक्स पे, ठीक है, बट वसूला किससे, वाई से। देखिए क्वेश्चन ये रेज होता है, वाई देर इज अ कंसेप्ट ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स, एक टैक्स के लिए इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स की नीड ही क्यों है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, सपोज देर इज अ शॉप, ओके, एंड इन अ डे द शॉपकीपर सेल्स हिज गुड्स टू 100 पीपल, ओके, और यू कैन सपोज 10 पीपल, एंड द पीपल और यू कैन सी द कस्टमर्स आर परचेजिंग एनी मल्टीपल प्रोडक्ट्स, लाइक सपोज ही परचेज ऑल दी मल्टीपल्स ऑफ दी ग्रोसरी आइटम्स, ठीक है, एंड इज ही और शी गेटिंग सम अदर प्रोडक्ट्स, सो द गवर्नमेंट कांट रीच टू दीज पीपल, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू टैक्स, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू कलेक्ट टैक्स फ्रॉम दीज पीपल, बिकॉज सपोज बिकॉज इट विल टेक मोर टाइम, ओके, सो वट इज़ गवर्नमेंट डूइंग, गवर्नमेंट बेसिकली चार्जिंग टैक्स ऑन शॉपकीपर, सो इट इज़ द ड्यूटी फॉर दिस शॉपकीपर टू गिव टैक्स टू द गवर्नमेंट, ओके, सो विच मीन्स दैट दिस शॉपकीपर बेसिकली शिफ्टिंग द बर्डन ऑफ टैक्स ऑन द कस्टमर्स, ठीक है, सो बेसिकली कस्टमर पेइंग टैक्स टू द शॉपकीपर एंड द शॉपकीपर देन पेइंग ऑल द टैक्सेस कलेक्टेड बाय द कस्टमर टू द गवर्नमेंट, दैट्स वाई देर इज अ कंसेप्ट ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स, बिकॉज गवर्नमेंट कांट रीच टू ऑल द पीपल और ऑल द कस्टमर्स टू कलेक्ट टैक्सेस, ओके। नाउ दिस इज ऑल अबाउट द टैक्स, नाउ कम टू द रियल टॉपिक दैट इज इनकम टैक्स। नाउ इफ यू आई आस्क टू एनी वन वट इज बेसिकली कॉल्ड इनकम टैक्स, इनकम टैक्स क्या होता है बेसिकली, सर इनकम टैक्स वही होता है, दैट मीन्स जो टैक्स जो है वो इनकम पे लगाया, उसी को बोले इनकम टैक्स, गुड। देखिए बेसिकली वैसे अगर आप देखा जाए तो इस पर इनकम टैक्स जो है वो इस पर डिपेंडेंट है, ठीक है, तो बेसिकली इनकम क्या होगा आपका, ये टैक्सेबल इनकम, दैट मीन्स इनकम अगर जनरेट होगी तभी टैक्स लगेगा, अदरवाइज नहीं होगा, ओके। तो देखिए मैंने क्या हुआ, इट इज़ द टैक्स विच इज लेविड ऑन इनकम अर्न बाय पर्सन। देखिए मैं आपको पहले से बता रहा हूँ, बिफोर आई स्टार्ट इनकम टैक्स, देखिए इट इज़ अ वेरी वाइड सब्जेक्ट, ठीक है, सो यू नीड टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी वर्ड वेरी केयरफुली, ओके। तो देखिए अगर आप इस स्टेटमेंट देखो देखो तो आपको पता होना चाहिए कि इस स्टेटमेंट एक एक वर्ड का मतलब क्या है। फर्स्ट चलो क्या है, इट इज द टैक्स, ऊपर हमने सारा टैक्स का मतलब समझ लिया कि व्हाट इज एक्चुअली मीनिंग ऑफ टैक्स, देन व्हिच इज लेविड, लेविड मीन्स टैक्स इम्पोज और टैक्स चार्ज और टैक्स लेविड, ऑल दीज आर सेम, ओके, लेविड ऑन इनकम, इनकम इनकम विच इनकम, यहाँ पर बात हो रही कौन सी इनकम,
अच्छा, कौन सी इनकम मीन्स वो इनकम जो पर्सन ने अर्न करी। ओके, देन कम टू पर्सन। अब यहाँ पर्सन कौन है इसको भी हम धीरे धीरे भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो ओके, अगर हम इस चीज का मतलब क्या हुआ, दैट मीन्स वो इनकम जो पर्सन ने अर्न करी उस पर टैक्स लगाया हम। फिर एक एग्जांपल लेते हैं। आपका कहने का मतलब है, सपोज देर इज एक्स पर्सन एंड दिस पर्सन बेसिकली अर्निंग 50,000 पर मंथ सैलरी, ओके, एंड ही इज टोटल अर्निंग इन ईयर बिकम 6 लाख। ओके, दैट मीन्स गवर्नमेंट विल चार्ज टैक्स ऑन दिस इनकम, ठीक है। नाउ एज पर द बजट, द टोटल एग्जम्पशन गिवन बाय द गवर्नमेंट, दैट इज देर विल बी नो टैक्स अप टू द इनकम ऑफ 5 लाख। दैट मीन्स आफ्टर 5 लाख गवर्नमेंट चार्जिंग 20% टैक्स। ओके, दैट मीन्स इफ वी कैलकुलेट टैक्स ऑन दिस 6 लाख, 20% दिस विल बिकम 1,20,000। यस, इट इज करेक्ट। बट द क्वेश्चन इज, अगर ये आपको पहले से ही पता है, दैट इज दैट गवर्नमेंट बेसिकली टैक्स लेविड ऑन इनकम, विच इनकम, दैट इनकम अर्न बाय अ पर्सन। अगर आपको पहले से पता है तो मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या? अभी आप ही बोल रहे हो कि दैट टैक्स विच इज लेविड ऑन इनकम अर्न बाय पर्सन, वो इनकम जो किसी पर्सन ने कमाई उस पर सरकार ने टैक्स लगा लिया, ठीक है। अब इस पर्सन ने, एक्स पर्सन ने पूरे साल में 6 लाख रुपए कमाए, ठीक है। स्लैब रेट के हिसाब से इसने जो है ये टैक्स बनता है और वो डायरेक्ट गवर्नमेंट को टैक्स दे देगा। अब अगर सवाल ही उठता है, अगर ये इनकम टैक्स है तो फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या? देखिए, टैक्स जो लगता है वो अर्न इनकम पे लगता। चलिए इसको समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, यू नीड टू गेट अ डिफरेंस बिटवीन रियल इनकम एंड टैक्सेबल इनकम। देखिए, रियल इनकम क्या होती है? एनुअल इनकम अर्नड बाय पर्सन, पूरे साल में जो पर्सन ने कमाया, दैट इज कॉल्ड रियल इनकम। एंड व्हाट इज टैक्सेबल इनकम? इनकम ऑन विच टैक्स इज पेबल, वो इनकम जिस पर टैक्स पे करना बाकी है, दैट इज कॉल्ड टैक्सेबल इनकम। अच्छा सर, इसमें कोई डिफरेंस होता है? जी हाँ, देखिए, हो सकता है कि इसको टैक्स जो 6 लाख पे ना देना हो, ठीक है, हो सकता है इससे कम या इससे ज़्यादा भी दे सकता है। सर ज़्यादा से मतलब कम तो चलो हम समझ सकते हैं, ज़्यादा बिल्कुल ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम टैक्सेबल इनकम। देखिए, पूरे जो सिलेबस है, अगर आपको पता चला कि टैक्स जो सिर्फ इनकम पे है तो फिर मेरा पढ़ाने कोई फ़ायदा नहीं है। मुझे आपको पढ़ाना क्या है बेसिकली? द रियल इनकम विल बी कन्वर्टेड इनटू टैक्सेबल इनकम। इसको हमें कन्वर्ट करना है फ्रॉम रियल इनकम टू टैक्सेबल इनकम, एंड दिस इज दी ऑल अबाउट सिलेबस। यही पढ़ना है आपको पूरे इनकम टैक्स में, हाउ टू कन्वर्ट रियल इनकम इनटू टैक्सेबल इनकम, ठीक है। अब देखिए, अब आप समझदार हो, अब आपको पता चल गया होगा क्या कि आपको एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में आपको गिवन क्या है, कि आपको रियल इनकम गिवन होगी या टैक्सेबल इनकम होगा। ऑब्वियसली दिस विल ऑलवेज गिवन टू यू, ठीक है। देखिए, इनकम पे टैक्स कैलकुलेट करना कोई बड़ी बात नहीं है, इट विल टेक हार्डली हाफ एन मिनट, ठीक है। देखिए, जैसे अभी हमने कहा कि 6 लाख पर टैक्स कितना बना, 1,20,000, कितना टाइम लगा आपको? 30 सेकेंड्स,
तो आपको ये थोड़ा ना पढ़ना है, आपको तो ये निकालना है कि टैक्सेबल इनकम क्या, किस पे हमें टैक्स निकालना है। क्वेश्चन तो ये राइज होता है, ठीक है। सो रियल इनकम इज एनुअल इनकम अर्न बाय पर्सन एंड टैक्सेबल इनकम इज इनकम ऑन विच टैक्सेस पे, ओके। एंड इन दिस सिलेबस यू जस्ट नीड टू फोकस हाउ टू कन्वर्ट रियल इनकम इन टू टैक्सेबल इनकम। नाउ यस, नाउ देयर इज अ कंसेप्ट एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि आपको एक वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। पहले हमने पढ़ लिया टैक्स का होता है, अब हमने इनकम पढ़ लिया, अब पढ़ना है ये पर्सन कि पर्सन हो क्या। ये पर्सन कोई भी हो सकता है। अगर आपसे पूछे कि आप पर्सन हो तो आप बोला कि जी हाँ, बिकॉज पर्सन कौन है, हु कैन अर्न, कमा कोई भी सकता है, आप भी कमा सकते हो, मैं भी कमा सकता हूँ। बस यहाँ पे ये डिफरेंस है कि मैं अभी कमा रहा हूँ, सकता है आप में से कुछ लोग नहीं कमा रहे, बट इट डजेंट मीन दैट यू कैन यू कांट अर्न, ठीक है। क्योंकि बात हो रही है यहाँ पर दैट अर्निंग है, ये नहीं बात हो रही कि कितने, ठीक है। 1 रुपये हो सकता है, 1 लाख हो सकता है, 1 करोड़ ये हो सकता है, लेकिन कमा तो सकते हो, ठीक है। सो पर्सन कौन, हु कैन अर्न। अच्छा यहाँ पर पर्सन एक्चुअली है कौन कौन, देखो इट द पर्सन माइट बी इंडिविजुअल, माइट बी कंपनी, माइट बी फर्म, माइट बी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, माइट बी एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, ठीक है, और मे बी लोकल अथॉरिटी, ठीक है। सो ये इन सब में से पर्सन कोई भी हो सकता है, ये सारे हो सकते हैं, ठीक है। मीन्स जो पैसा कमाएगा वो पर्सन, ठीक है। अब ऐसे कौन है, देखिए नए वर्ड है, दिस इज अ न्यू वर्ड इन दी टैक्स लैंग्वेज, दैट इज असेसी। असेसी कौन है, था जो एक्चुअली में टैक्स पे करता है, टैक्स पेयर को हम बोलते हैं असेसी, ठीक है। सो देर इज अ डिफरेंस बिटवीन पर्सन एंड असेसी, हु इज पर्सन हु कैन अर्न, एंड असेसी मीन्स हु इज अ टैक्स पेयर, ओके। अब देखिए गवर्नमेंट जब भी आपसे टैक्स कलेक्ट करेगी वो किस पे लेगी, इनकम में, यानी कि अच्छा गवर्नमेंट जब टैक्स तो नहीं करेगी, वो एक स्टेप पीरियड टाइम पीरियड पे लेगी, ठीक है। देखिए गवर्नमेंट आपसे टैक्स तो डेली तो ले नहीं सकती, डेली जो गवर्नमेंट आपसे आपके घर पे आकर टैक्स लेगी, लाओ टैक्स दो, लाओ 500 रुपये टैक्स बनाया आपका, लाओ आपका 5 पैसे बनाए, ऐसे गवर्नमेंट बोल नहीं सकती, ठीक है। तो गवर्नमेंट या तो टैक्स लेकर मंथली, क्वार्टरली, सेमी एनुअली या ईयरली, ठीक। सो अभी तो हम जस्ट फॉर द टाइम बिंग हम लाइक वी आई एम जस्ट डिस्कसिंग अबाउट द ईयरली टैक्स, ओके। सो गवर्नमेंट बेसिकली चार्ज टैक्स ऑन द एनुअल इनकम, ओके। तो देखिए अब सवाल ये होता है कि कब हमें टैक्स जो पे करना है, ठीक है। सी दिस इज द ईयर 2019-20, ठीक है, एंड दिस इज द ईयर 2020-21। दैट मीन्स इन दिस ईयर यू हैव अर्न्ड इनकम, ठीक है, एंड वट एवर यू हैव अर्न इन दिस ईयर यू विल पे टैक्स ऑन दिस ईयर। आई रिपीट, वट एवर यू हैव अर्न इन दिस होल ईयर में, दैट इज 2019-20, ओके, देन इन द नेक्स्ट और यू कैन से द फॉलोइंग ईयर यू विल बी गोइंग टू पे टैक्स। इज इट क्लियर। सी अब ये क्वेश्चन रेज होता है, सर पूरे साल में जो कमाया है वो हम नेक्स्ट ईयर में टैक्स पे कर देंगे, बट कब, कौन सा ईयर। दैट मीन्स देखिए यहाँ पर ईयर बहुत सारे होते हैं, जैसे देखिए कैलेंडर ईयर, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर। तो यहाँ पर जो है टैक्स आपको किसके हिसाब से देना है, टैक्स इज ऑलवेज पेड ऑन द बेसिस ऑफ द फाइनेंशियल ईयर, नॉट कैलेंडर ईयर, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर में क्या होता है आपका, बेसिकली फ्रॉम अप्रैल टू मार्च,
that is called financial year. That means whatever you have earned from April to March, that means in which year, in 2019-2020, okay, and the tax to be paid on the following year. तो और थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। 2019-20 को क्या बोलेंगे हम? प्रीवियस ईयर, ठीक है। ये ईयर कौन सा हुआ? द ईयर इन विच इनकम अर्नड, ओके। एंड इन द फॉलोइंग ईयर यू आर ऑल गोइंग टू पे टैक्स। दिस ईयर इज कॉल्ड असेसमेंट ईयर। आई रिपीट, देर इज अ डिफरेंस बिटवीन प्रीवियस ईयर एंड असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर मीन्स द ईयर इन विच इनकम अर्नड। असेसमेंट ईयर मीन्स द ईयर यू आर गोइंग टू पे टैक्स ऑन इनकम दैट यू हैव अर्नड इन द प्रीवियस ईयर, ओके। अच्छा याद रखना, प्रीवियस ईयर, लास्ट ईयर या फाइनेंशियल ईयर, ऑल आर सेम। लास्ट ईयर, प्रीवियस ईयर, फाइनेंशियल ईयर, दीज आर ऑल सेम, ठीक है। तो देखिए असेसमेंट ईयर बेसिकली क्या होता है? द ईयर इन विच टैक्स टू बी पेड ऑन द इनकम अर्नड इन लास्ट ईयर और प्रीवियस ईयर और फाइनेंशियल ईयर, ओके। चलिए नाउ लेट्स अज्यूम दैट ऑल ऑफ यू आर इन दिस ईयर। अब आप यहाँ पर पहुँच गए, दैट मीन्स आपने पिछले साल पैसा कमा लिया। नाउ इन दिस ईयर यू आर गोइंग टू पे टैक्स। नाउ व्हाट विल द फर्स्ट स्टेप? इट इज कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल इनकम एंड टैक्स लायबिलिटीज। यही करोगे फर्स्ट ऑफ ऑल। फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल कंप्यूट टोटल इनकम, ठीक है, टोटल टैक्सेबल इनकम, ठीक है। टैक्सेबल इनकम का देखिए मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में कि इन डिटेल होता क्या है। जैसे आपको मैंने बताया ऊपर, मैंने डिफरेंस बिटवीन रियल इनकम एंड टैक्सेबल इनकम। रियल इनकम मीन्स दैट अ पर्सन अर्नड इनकम, दैट इज कॉल्ड रियल इनकम। टैक्सेबल इनकम मीन्स दैट इनकम ऑन विच ही और शी इज गोइंग टू पे टैक्स, दैट इज कॉल्ड टैक्सेबल इनकम। दैट मीन फर्स्ट स्टेप इज इन दिस असेसमेंट ईयर कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल इनकम एंड ऑल द टैक्स लायबिलिटीज, ओके। अच्छा व्हाट विल बी द नेक्स्ट स्टेप? सर कैसे बात कर रहे हैं? नेक्स्ट स्टेप क्या? टैक्स पे कर देंगे। यस, दैट इज पेमेंट ऑफ ऑल टैक्स ड्यूज, ओके। अब आपको एक चीज और देखनी है यहाँ पर, लाइक देर इज अ डिफरेंस बिटवीन टैक्स लायबिलिटीज एंड टैक्स ड्यूज। सर मतलब डिफरेंस कहीं आ गया? सर हमने असेसमेंट ईयर में क्या करा? फर्स्ट हमने स्टेप करा, हमने देखा हमारे टोटल टैक्सेबल इनकम क्या है, ठीक है। उस पर हमने खुद ही टैक्स कैलकुलेट करा, हमने पता लगा कितनी टैक्स लायबिलिटी है, और फिर बाद में जितनी टैक्स लायबिलिटी बनी हमने वो पे कर दिया, करेक्ट। बट देर इज अ डिफरेंस। सर अभी भी समझ नहीं आया कि डिफरेंस क्या है। चलिए कोई नहीं, इसको धीरे धीरे हम डिटेल करेंगे। अच्छा जब पेमेंट करेंगे टैक्स की, वो आप कैसे करोगे? ऑनलाइन, ठीक है, आज सब ऑनलाइन में होता है। तो देखिए इसका भी पेमेंट जो हुआ वो ऑनलाइन करनी है। ऑनलाइन ITR, ठीक है। इसके देखिए वेरियस ऑन्स हैं, ITR 1, 2, 3, 4, 5, 6, डिपेंड करता है कि ये जैसे ITR जो फॉर्म 1 है वो किसके लिए? सैलरी इनकम पर्सन के लिए, प्लस जिसकी इनकम जो है 50 लाख से कम हो, वही लोग जो है वो ITR 1 फॉर्म बन गए, ठीक है। ऐसे गवर्नमेंट ने जो है अलग अलग मतलब एजेंसी जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अर्निंग पर्सन हैं उनके लिए अलग अलग फॉर्म बनाए हैं, ठीक है। सो वो बेसिकली टैक्स कहाँ पर बनेंगे? ऑनलाइन इनकम टैक्स रिटर्न जो पे करेंगे, ठीक है, ओके। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट कंसेप्ट विच इज कॉल्ड टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, और इन शॉर्ट वी कैन से TDS। आपने ये वर्ड बहुत अच्छे से पढ़ा होगा या कभी सुना होगा, बट एक्चुअल मतलब क्या है? लाइक वट इज़ ए रियल इनकम, और सॉरी वट इज़ ए रियल मीनिंग ऑफ दी TDS, ठीक है, और टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। इट इज़ बेसिकली रिड्यूस्ड फ्रॉम मनी पेड एट द टाइम ऑफ मेकिंग स्पेसिफाइड पेमेंट्स सच एज रेंट, कमीशन, प्रोफेशनल फीस,
सैलरी इंटरेस्ट एक्सेट्रा बाय द पर्सन मेकिंग सच पेमेंट्स। ठीक है, दैट मीन्स गवर्नमेंट बेसिकली चार्ज टैक्स ऑन स्पेसिफाइड पेमेंट्स, दैट इज गवर्नमेंट हैज स्पेसिफाइड दैट इफ यू आर अर्निंग इनकम फ्रॉम सच पेमेंट्स, व्हाट आर दोज, रेंट कमीशन प्रोफेशन फीस सैलरी इंटरेस्ट, देन यू नीड टू पे टैक्स एट द टाइम ऑफ अर्निंग। दैट मीन्स जैसे ही आपने कमाया वैसे ही आपको तुरंत जो है टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, नाउ देयर इज अ क्वेश्चन अराइज व्हाई, मीन्स व्हाई गवर्नमेंट इम्प्लीमेंटेड दिस प्रिंसिपल, बिकॉज सर अभी आपने बोला था सी दैट वी एक्चुअली अर्न इन दिस ईयर एंड वी एक्चुअली पे टैक्स इन द फॉलोइंग ईयर। नाउ यू आर सेइंग दैट टीडीएस इज, दैट मीन्स वट एवर वी आर अर्निंग इन दिस ईयर, लाइक सपोज इफ आई अर्न एनी इनकम एट दिस पर्टिकुलर टाइम देन गवर्नमेंट विल चार्ज टैक्स इन द फॉर्म ऑफ टीडीएस। ठीक है, सो दैट मीन्स अगर मैं सारा टैक्स यहीं पे कर दूंगा तो फिर असेसमेंट ईयर में क्या बचेगा, बचेगा। अब आपको धीरे धीरे समझाएंगे, देखिए। सो बेसिकली देखिए द मेन मोटिव टू इम्प्लीमेंट दिस ऑर्गेनाइजेशन टू इंट्रोड्यूस दिस प्रिंसिपल इज, क्वेश्चन क्या अराइज होता है बेसिकली आपका कि व्हाई गवर्नमेंट हैव इम्प्लीमेंटेड दिस प्रिंसिपल। द क्वेश्चन द आंसर इज टू रिड्यूस फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज और यू कैन से टू मिनिमाइज फॉल्सिफाई स्टेटमेंट्स। सर इसका क्या मतलब हुआ, चलिए आपको समझाते हैं। लेट्स टेक एन एग्जांपल, नाउ सपोज देयर इज अ बिल्डर एजेंट ओके एंड देयर इज अ कंपनी ए लिमिटेड। Now, A Limited basically hire this agent to sell off his property. Now, builder find a purchaser to purchase his property. This to purchase its property. Now, suppose the value of the property is 1 crore and basically this agent charging 1% as commission. Okay, now the commission is 1%, that is 1 lakh. Okay, now government basically call this company, government kya bolegi, that you have sell off your property. Yes, now you just need to do one thing, that whatever you are giving amount to agent, just deduct 1% as TDS. अब देखिए यहाँ पर एक सिचुएशन थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। लाइक देर इज अ कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन दिस कंपनी एंड एजेंट। कॉन्ट्रैक्ट क्या था, लाइक इफ यू सेल its property at rupees 1 crore then this company will give 1%, that is 1 lakh rupees. Now government saying to deduct TDS, that is 1%. अब देखिए मान लीजिए government ने बोला कि जितना भी amount आप दे रहे हो उस पर 1% tax काट लीजिए। 1% कितना होगा, 1000, वो less हो जाएगा। फाइनल पेमेंट कितनी होगी, 99,000 की। ठीक है, अब जो बिल्डर है वो क्वेश्चन रेस करेगा किस पे, ए लिमिटेड पे,
कि आपने मेरा टीटी सुपर था, वो क्वेश्चन ये रेज नहीं कर सकता, उसका सिर्फ एक ही आंसर होगा दैट गवर्नमेंट हैव इम्पोज दिस टैक्स। ओके, दैट मीन्स द फाइनल पेमेंट मेड बाय ए लिमिटेड टू बिल्डर दैट इज 99,000। देखिए ऐसा नहीं है कि 1,000 गवर्नमेंट के पास चला गया तो वो लोग आएगा ही नहीं, आ सकता है। दिस गवर्नमेंट दिस 1,000 भी गवर्नमेंट कीप इट एज सेल्स। ठीक है, दैट मीन्स अगर मान लीजिए गवर्नमेंट इस पर्सन ने टीडीएस पूरे साल में जो है वो बना सपोज 10,000। ठीक है, एंड हिज टैक्स लाइबिलिटी इज 50,000 एंड ही हैज़ ऑलरेडी पेड 10,000 एज टीडीएस। सो दैट मीन्स द फाइनल टैक्स पेड बाय दिस बिल्डर एजेंट विल बी 40,000। दैट्स वाई आई टोल्ड यू लाइक देर इज अ डिफरेंस बिटवीन टैक्स लाइबिलिटी एंड टैक्स ड्यू। टैक्स लाइबिलिटी मीन्स दिस अमाउंट एंड टैक्स ड्यू इज द डिफरेंस ऑफ दिस 40,000। ओके, आई होप दिस इज वेरी क्लियर। सो यू कैन से द पेमेंट ऑफ टैक्स ड्यू, द मीनिंग ऑफ टैक्स ड्यू इज टैक्सेबल इनकम माइनस टी डी एस। ठीक है, द मीनिंग ऑफ पेमेंट ऑफ टैक्स ड्यू इज इक्वल टू टैक्सेबल इनकम लेस टी डी एस। नाउ मूव टू अनदर कंसेप्ट दैट इज एडवांस टैक्स। क्या होता है एडवांस टैक्स? इट रेफर्स टू पेइंग अ पार्ट ऑफ योर ईयरली टैक्सेस इन एडवांस। इट इज पेबल इफ योर एक्सपेक्टेड टैक्स लायबिलिटी आफ्टर एडजस्टिंग एक्सपेक्टेड टीडीएस एक्सीड्स रुपीज 10,000 इन अ फाइनेंशियल ईयर। नाउ आई होप यू आर वेरी वेल अवेयर अबाउट द फाइनेंशियल ईयर। It should be paid in the year in which income is received. सर क्या मतलब है कुछ समझ नहीं आया। ओके चलो ध्यान समझते हैं। सपोज यू आर अर्निंग वेरी वेल, यू आर बिजनेस टाइपिंग पर्सन। नाउ गवर्नमेंट विल आस्क यू कि हाउ मच अमाउंट ऑफ टैक्स यू विल पे इन द नेक्स्ट ईयर। That means, now suppose this is a financial year, suppose 2019-20, and you are standing in the middle of this year. Now, at this point, government is asking you how much amount of tax will be paid in the next year. अब जब यहाँ पर खड़े हो, how can you say the amount? एग्जैक्ट अमाउंट ऑफ टैक्स विल बी अमाउंट अमाउंट ऑफ टैक्स यू पे टू द गवर्नमेंट इन द फाइनेंशियल ईयर। इट्स नॉट पॉसिबल, येस, बट गवर्नमेंट इज आस्किंग यू अबाउट द एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड टैक्स। ठीक है, आपसे एक्सपेक्ट कर रही है कि आप बताओ, अंदाज़ा लगाओ कि आप जो कितना टैक्स पे करोगे। चलो आप मान लीजिए आपने बोला कि चलो ठीक है, मैं जो टैक्स हूँ सपोज 3 लाख, मेरे को लगता है मेरे जो टैक्स एवरेज बनती है वो 3 लाख बनती है। अच्छा, नाउ टेल मी लाइक सपोज इफ गवर्नमेंट आस्क यू, नाउ टेल मी दी एक्सपेक्टेड टीडीएस। अच्छा, एक्सपेक्टेड टीडीएस सपोज 1 लाख। अच्छा, अब गवर्नमेंट सेइंग अच्छा इट मींस योर एक्सपेक्टेड टैक्स लायबिलिटी इज 3 लाख, योर एक्सपेक्टेड टीडीएस इज 1 लाख। ठीक है, दैट मीन्स यू विल गेट रिफंड ऑफ रुपीज 2 लाख। जी हाँ, दिस इज ना सी सॉरी दिस इज माई मिस्टेक, लेट्स मेक इट क्लियर अगेन। द पर्सन सेइंग दैट हिज टैक्सेबल लायबिलिटी इज रुपीज 3 लाख, दिस इज टैक्सेबल टैक्स लायबिलिटी। Okay, and he is saying that 1 lakh he
his expected TDS. Okay, now government saying to pay tax as advance. That means government has implemented a principle that if the expected TDS, that means this amount, and the difference of this amount exceeds rupees 10,000 in a financial year, then that person is liable to pay tax as advance tax. ओके देखिए, अब आप कैसे भी समझ लो कि भी, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि भी सर अभी हमने, अभी आपने बोला था कि लाइक वट एवर वी अर्न इन दिस ईयर वी विल पे टैक्स इन द नेक्स्ट ईयर, दैट मीन्स इन द असेसमेंट ईयर. अब पहले तो गवर्नमेंट ने टीडीएस ले लिया, अब गवर्नमेंट एडवांस पे टैक्स ले लेगी, तो असेसमेंट ईयर के लगे बचेगा क्या? मैं आपको पहले बता रहा हूँ, असेसमेंट ईयर में भी बचेगा, वहाँ पर भी आप टैक्स दोगे. सर अब कौन सा टैक्स बच जाएगा? जब टी डी एस पे कर दिया, एडवांस टैक्स पे कर दिया, फिर भी टैक्स बचेगा? जी हाँ. चलिए इसको हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे कैसे. पहले तो आप ध्यान से सुनिए, एडवांस टैक्स गवर्नमेंट ने क्या बोला, लाइक इफ द डिफरेंस बिटवीन द टैक्स लायबिलिटी एंड द टी डी एस एक्सीड्स रुपीज 10,000 इन अ फाइनेंशियल ईयर, that person is liable to pay tax as advance tax. Okay, देखिए basically advance tax, अगर आप देखिए 10,000 exceed कर रहा है तो देखिए actually बड़े बड़े लोग pay करते हैं. ठीक है, जैसे कोई एक्टर होगा, अमिताभ बच्चन हो गया, अक्षय कुमार हो गया, या बड़े बड़े बिजनेस टाइकून हो गए, वो जनरली गवर्नमेंट जो है उनसे जो है वो एडवांस टैक्स लेती है. ठीक है, अब ये क्वेश्चन ये होता है कि टैक्स मान लीजिए अगर जैसे देखिए एडवांस टैक्स पे कर दिया, ठीक है, मान लीजिए आपने एडवांस टैक्स ज़्यादा पे कर दिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट आपसे पूछ रही है एक्सपेक्टेड टैक्स, ठीक है, तो वो ज़्यादा भी हो सकता है. तो गवर्नमेंट ने बोला हाँ अगर ज़्यादा हुआ तो हम आपको इस पर रिफंड भी देंगे विद इंटरेस्ट. क्या लिखा देखिए, एनी रिबेट ड्यू फैचेज यू एन इंटरेस्ट ऑफ 0.5% एवरी मंथ और 6% एनुअली. किस किस में? इन द केस ऑफ रिफंड. हाउ एवर इफ यू डोंट पे द एडवांस टैक्स ऑन टाइम यू विल बी चार्ज 1% एवरी ईयर और 12% इन अ ईयर. यानी कि अगर एडवांस टैक्स अगर आपने ज़्यादा पे कर दिया, ठीक है, बिकॉज आपने एक्सपेक्टेड टैक्स आपने ज़्यादा बताई थी, तो आपने एडवांस टैक्स ज़्यादा पे कर दिया, सो यू आर लाइबल टू गेट रिफंड एंड गवर्नमेंट विल पे ऑल अमाउंट विथ इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 6% एनुअली और 0.5% एवरी मंथ. बट इन केस इफ यू डोंट पे एडवांस टैक्स देन यू विल बी चार्ज 1% एवरी मंथ और 12% इन अ ईयर. ओके, अब देखिए एडवांस टैक्स बेसिकली आपको कब कब पे करना है. क्वेश्चन ये रहता है कि आपका एडवांस टैक्स घर पे करना कब है. इसके लिए गवर्नमेंट ने इंस्टॉलमेंट्स बना रखी है. ध्यान से देखिए, दैट मीन्स इन द फाइनेंशियल ईयर 15th डे ऑफ सितंबर, 15th डे ऑफ दिसंबर एंड 15th डे ऑफ मार्च. ओके, ऑन दिस डे 15% ऑफ एक्सपेक्टेड टैक्स लायबिलिटी विल बी पेड एज एडवांस टैक्स, देन 45%, देन 75% एंड देन 100%. घबराए मत, ये जो है ये आपको क्यूमुलेटिव दिया हुआ है, क्यूमुलेटिव अमाउंट दिया हुआ है. एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए एडवांस जो आपने जो बताई है एक्सपेक्टेड, वो बताई सपोज 20,000 आपको एडवांस है, इस पे करना है, तो ऑन दिस डे यू विल पे 15% ऑफ 20,000, दैट इज 3,000. ठीक है, एंड ऑन दिस डे यू विल पे द डिफरेंस अमाउंट,
that is 45 minus 15, that is 30%. So this will become 6000. Okay, again you will pay the difference of this, that is again 30%. So this will become again 6000. 100%, that is difference of the previous amount you have already paid, that is 25% of 20,000, this will become 5000. Now the sum of this will be 20,000. Okay, now moving to the next concept, that is self-assessment tax. Sir, humne TDS pay kar diya, humne advance tax pay kar diya, अब आप बात कर रहे हो सेल्फ असेसमेंट टैक्स। सर जिंदगी में हम सिर्फ टैक्स पे करेंगे और कुछ काम नहीं करेंगे, सर फाइन टैक्स बता तो पे करना है। बच्चे यही तो फाइन टैक्स है सर, मतलब पढ़ो, इट रेफर्स टू द पेमेंट ऑफ फाइनल टैक्स, इट रेफर्स टू द पेमेंट ऑफ फाइनल टैक्स आफ्टर डिडक्टिंग टीडीएस एंड एडवांस टैक्स पेड फ्रॉम द टैक्सेबल इनकम। ओके, इसका सिर्फ नाम सेल्फ असेसमेंट टैक्स, दैट मीन्स यू आर असेसिंग योर सेल्फ, आपने खुद ही कैलकुलेट किया लाइक व्हाट अमाउंट ऑफ टैक्स यू आर गोइंग टू पे गवर्नमेंट, द फाइनल टैक्स। ओके, वो कब कैलकुलेट करोगे, आफ्टर डिडक्टिंग टीडीएस फ्रॉम द टैक्सेबल इनकम एज वेल एज द एडवांस टैक्स। ओके, सो दिस इज कॉल्ड सेल्फ असेसमेंट टैक्स। ओके, तो सर आप कहना चाहते हो अब हम पहुंच गए हैं टैक्सेबल इनकम पे। जी पहुंचे तो नहीं, बट कोशिश करूंगा कि आप जल्दी पहुंच, थोड़ा देखिए सब्र कीजिए आपको, एंड आपने अच्छे सुना हुआ था कि सब्र फल मीठा होता है, ध्यान से देखिए। देखिए अभी हमने पढ़ा कि इनकम दो तरह की होती है अपनी, रियल इनकम एंड टैक्सेबल इनकम। जब भी आप इनकम अर्न करोगे, जो भी परसेंट इनकम अर्न करेगा उसको बोलते हैं रियल इनकम। उसके बाद जो है उसको हम देखेंगे कि इनकम जो एक्चुअली कहाँ से आएगी, कहाँ से, इन द सेंस क्या वो सैलरी से आई है, हाउस प्रॉपर्टी से आई है, बिजनेस प्रोफेशन से आई है, कैपिटल गेन से आई है, या कोई अदर सोर्स से आई है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि इनकम हमेशा सिर्फ किस एक से आई है, नहीं कि सारी इनकम सिर्फ टैक्स से, सिर्फ सैलरी से आई। इनकम जो सैलरी हाउस प्रॉपर्टी सबसे आ सकती है। ठीक है, तो पहले क्या होगा, रियल इनकम को डिवाइड करेंगे इन दिस डिफरेंट हेड्स। ठीक है, उसके बाद गवर्नमेंट ने यहाँ पर आपको कुछ रिलैक्सेशन दी है इन द फॉर्म ऑफ एग्जम्पशंस, दैट मीन्स जैसे देखिए सैलरी जो कमाता है उस पर गवर्नमेंट ने अभी एक अमेंडमेंट पास किया हुआ है। ठीक है, कि अगर कोई मेहनत सैलरी से जो भी देखिए मेहनत से पैसे कमा रहा है उस पर गवर्नमेंट जो स्टेट सैनिटेशन दे रही है और रुपीज 50,000, दैट मीन्स अभी अपने ऊपर एग्जाम्पल लेता था कि अगर पर्सन 6 लाख कमा रहा है, ठीक है, उसकी रियल इनकम है, गवर्नमेंट यहाँ पर उसने कमाने के लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर डिडक्शन दे दी है, तो उस पर्सन को बेसिकली टैक्स पे करना है 5,50,000। सो दिस इज रियल इनकम एंड दिस इज टैक्सेबल इनकम। ओके, अच्छा एक बात याद रखना, ज़रूरी नहीं कि रियल इनकम इज ऑलवेज लेस देन टैक्सेबल इनकम, इट माइट बी इक्वल एंड इट माइट बी मोर देन, दैट मीन्स रियल इनकम मे बी मोर देन टैक्सेबल इनकम। सर कहना क्या चाहते हो आप, सर कहना आप मतलब आप कहना चाहते हो हमने कमाए 7 लाख रुपए, टैक्स गवर्नमेंट लेगी 10 लाख रुपये। जी हाँ पॉसिबल है सर, अब तो मतलब हद ही हो गई सर, मतलब जितना हमने कमाया नहीं, ठीक है, मतलब जितनी हमारी रियल इनकम है टैक्सेबल इनकम अब उससे ज़्यादा हो जाएगी सर, अब मतलब ये तो खुली अब मतलब लूट मचा रही गवर्नमेंट ने। देखिए जब आप चैप्टर वाइज उसको अच्छे से पढ़ोगे तब आप मान के चलो कि यस इट इज लॉजिकल। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल अभी दे देता हूँ, इनकम फ्रॉम सैलरी। मान लीजिए आप किसी अच्छी वेल रेपुटेड कंपनी में आप जो है एक एम्प्लॉय है,
ठीक है, आपकी सैलरी सपोज 1 लाख पर मंथ आप अच्छा कमा रहे हो, ठीक है, दैट मीन्स योर रियल इनकम इज 12 लाख पर एनम। अब गवर्नमेंट आपसे पूछ रही है कि आप ऑफिस कैसे जाते हो, आपने बोला गाड़ी से बाय कार, क्या वो गाड़ी आपकी है? जी नहीं। तो किसकी है? जी कंपनी ने दी है। अच्छा, तो फिर तो आप क्या गाड़ी खुद चला के जाते हो? जी नहीं, कंपनी ने, मैं अपने ड्राइवर दिया। अच्छा, तो कंपनी मतलब देखिए, आपने गाड़ी परचेज नहीं की, ठीक है, आपने ड्राइवर रखा नहीं, एंड यू आर गेटिंग ऑल द बेनिफिट्स, ठीक है, सो क्या गवर्नमेंट ने इन सब पे खर्चा नहीं किया होगा? जी किया होगा। सो गवर्नमेंट तो आपसे टैक्स लेगी लेगी, दैट मीन्स गवर्नमेंट जो है, जो भी कंपनी आप पे खर्च करेगी, दिस विल बी एडिड टू योर इनकम। सो इन दिस केस योर रियल इनकम विल बी लेस देन टैक्सेबल इनकम, ठीक है। सो कुछ एक्सेप्शन केसेस हैं जहाँ पर रियल इनकम इज लेस देन टैक्सेबल इनकम, ओके ना। तो देखिए क्या होगा, एक रियल इनकम पहले जो डिवाइड करेगी कि आपने किस कौन से हेड से जो पैसे कमाया, उसके बाद गवर्नमेंट जो हर हेड से जो कुछ एक्सेप्शन एग्जेम्पशन देगी, वो आप लेस करोगे, ठीक है। सर अब तो आप कहना चाहते हो कि अब हम टोटल टैक्सेबल इनकम पहुँच गए? जी नहीं। इसके बाद कुछ इनकम ऐसी है जो आपकी फैमिली की इनकम जो है वो आपने क्लब हो जाएगी, वो ऐड हो जाएगी, ठीक है, वो हम इन चैप्टर में जो इन डिटेल में पढ़ेंगे। देन आपको कुछ अमाउंट जो है वो आपको सेट ऑफ होगा, सेट ऑफ इन द सेंस, जहाँ से देखिए एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए सैलरी से इनकम जो आई सपोज 10 लाख, हाउस प्रॉपर्टी से 2,50,000, कैपिटल गेन्स मान लीजिए लॉस हो गया इस बार, ठीक है, बिजनेस और प्रोफेशन, मान लीजिए इसमें भी लॉस हो गया, अदर सोर्सेस मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ से जो इनकम आ रहा है जी सपोज 60,000, द सम ऑफ दिस 3 लाख, दैट मीन्स दिस विल बिकम 7 लाख, ठीक है, तो दिस विल बी योर टैक्सेबल इनकम? जी नहीं, बिकॉज देखिए जो इनकम अर्न हुई आपको डिफरेंट हेड्स हुई है, ज़रूरी नहीं कि जो आपका लॉस हुआ वो आपका इन सबसे जो है वो सेट ऑफ हो जाए, ठीक है। तो सेट ऑफ का देखिए वो अलग सा चैप्टर है, ठीक है, वो होगा, अगर कुछ सेट ऑफ मिलेगा तो हम यहाँ से माइनस कर देंगे, ठीक है। सो नाउ वी विल रीच, नाउ वी हैव रीच टू ग्रोस, और यू कैन से टोटल टैक्सेबल इनकम, ग्रोस टैक्सेबल इनकम। अच्छा सर, अब हम टैक्स कैलकुलेट कर लेंगे इसमें? जी नहीं। सर अब क्या रह गया? देखिए मैंने आपको कहा था सब्र का फल मीठा होता है। देखिए गवर्नमेंट आपको एडिशनल जो डिस्काउंट दे रही है, डी फॉर डिस्काउंट, डी फॉर डिडक्शन, ये जो गवर्नमेंट डिडक्शन दे रही है वो दे रही है अंडर सेक्शन 80C-280U, ठीक है। ये कौन से डिडक्शन है? देखिए ये वो डिडक्शन है जो कि गवर्नमेंट आपको प्रमोट करने के लिए दे रही है, दैट मीन्स गवर्नमेंट कह रही है आप अपने ऊपर खर्चा करो, अपने फैमिली पे खर्चा करो, अपने देश पे खर्चा करो, जो भी आप खर्चा करोगे, इवन अगर आप किसी रिकग्नाइज, अगर आप किसी मंदिर में अगर आप दान करोगे तो उस पर भी आपको वहाँ पर जो गवर्नमेंट डिडक्शन दे रही है, ठीक है।
So this, after deducting all the deductions, this will become net taxable. Net taxable income. Now the tax will be charged on this income. Okay, so this is syllabus mein kya pura, how to convert the real income into taxable income. ठीक है, वो हम अलग अलग डिफरेंट हेड से पढ़ेंगे. ठीक है, देन हम उनके एग्जाम्पल पढ़ेंगे, देन हम क्लबिंग चैप्टर पढ़ना है हमें, देन हमें सेट ऑफ चैप्टर पढ़ना है, देन लास्ट हमें डिडक्शन भी चैप्टर पढ़ना है. ठीक है, सो दिस इज द ऑल अबाउट द बेसिक्स ऑन इनकम टैक्स. आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल द कंसेप्ट वेरी वेल. थैंक यू.